नमस्कार दोस्तों, बता दें कि एसएससी सीएचएसएल का जो एग्ज़ाम हुआ था टीयर 2 का, उसके बाद रिजल्ट आने वाला है, लेकिन अभी तक रिजल्ट आया नहीं है। सभी एसएससी सीएचएसएल टीयर 2 साथ ही साथ टीयर 1 दोनों का कंबाइंड रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, क्योंकि सभी को पता ही है कि एसएससी सीएचएसएल का टाइपिंग जो डेट घोषित किया गया है टाइपिंग का, वो है 6 जनवरी के दिन 6 जनवरी 2023 के दिन जो है आपका एसएससी सीएचएसएल का टाइपिंग होने वाला है। लेकिन अभी तक जो है टीयर 1 और टीयर 2 का कंबाइंड रिजल्ट घोषित नहीं किया गया है। लेकिन जहां तक उम्मीद है कि दिसंबर के पहले सप्ताह या दूसरे सप्ताह में एसएससी सीएचएसएल का टीयर 1 और टीयर 2 दोनों का कंबाइंड रिजल्ट घोषित किया जा सकता है। जैसे अपडेट आता है मैं आपको अवश्य बताऊंगा। हमारे चैनल में नया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।